दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात करूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सभी दोस्त पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो को मिलते रहेंगे। ये माशाल्लाह राजनपुरी पट्टे खड़े हैं मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान। माशाल्लाह सारी फोर सेल हैं, जिस महीने भी लेनी है रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगे। जिस महीने फार्म बनाने बहुत ही अच्छा तरीका है माशाल्लाह, इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। और सारी माशाल्लाह खूबसूरत है, बिल्कुल अच्छी हाइट है, सबकी लंबाई लेंथ माशाल्लाह सबकी बिल्कुल ओके। चीज़ें चेक करें, क्वालिटी इनकी चेक करें माशाल्लाह। ये देखिए नायाब हीरे माशाल्लाह खड़े हैं सारे मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह सारी। और खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल सारी माशाल्लाह। नकोड इनकी लंबाई हाइट वेट, और ये सारी 13,500 के हिसाब से पूरी लाट है माशाल्लाह। 120 बकरी है माशाल्लाह, टोटल 120 पट है और 13,500 के हिसाब से खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल अच्छी हाइट में। और सबके नकोड देखें माशाल्लाह, ठीक है नकोड माशाल्लाह इसका चेक करें, बिल्कुल मुंह माशाल्लाह। इसकी क्वालिटी देखें बहुत ही अच्छी क्वालिटी है और टॉप क्लास क्वालिटी में माशाल्लाह खड़ी हुई सारी है। देखें नकोड लंबाई हाइट वेट सबकी बिल्कुल ओके होगी माशाल्लाह, ठीक है। और ये 120 टैडी भी खड़ी हुई है माशाल्लाह। देखें और सारी फोर्स है मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह। जिस मैंने भी विजिट करना है इंशाल्लाह, जिस मैंने लेनी है रब्ता करेंगे इंशाल्लाह। आज बहुत ही अच्छे जानवर मिलेंगे खूबसूरत माशाल्लाह, अच्छी हाइट के मिलेंगे, लंबाई लेंथ माशाल्लाह सबके बिल्कुल ओके होगी और खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह मिलेंगी आपको। और बहुत ही अच्छी क्वालिटी में टॉप क्लास क्वालिटी में माशाल्लाह मिलेंगी। ये देखें माशाल्लाह चीज़ें माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें आपको मिलेंगी, अच्छी हाइट में लंबाई लेंथ माशाल्लाह सबके बिल्कुल ओके होगी।